सर्दियों में उमूमन बच्चों को जाड़े के मौसम में बच्चों को सर्दी ज़ुकाम की शिकायत हो जाती है। तो हम अपनी आसानी के मुताबिक बच्चों का अंग्रेज़ी दवाओं से ट्रीटमेंट करते हैं। मसलन अगर सीने पे जकड़न है तो हम विक्स ले आएंगे और वो सीने पे ऐसे करके मलना शुरू कर देते हैं। लेकिन होता है उससे भी फ़ायदा। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो ख़राब चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है, उसमें कुछ ना कुछ तो ऐसा होता होगा। लेकिन मेरा अपना तजुर्बा ये है कि मैं बचपन में जो बच्चों के साथ ये ट्रीटमेंट करती थी वो ये थी कि देखिए ये कड़वा तेल है, ये कड़वा तेल है, इसको मस्टर्ड ऑयल भी कहते हैं, जो सरसों के बीज से बनाया जाता है। और ये है गार्लिक, ये लहसुन कहलाता है। इसके अलावा कलौंजी, मेथी, हींग, इन सब को हम और अगर मिले आपको तो जिसको हम मीठी नीम कहते हैं वो भी अक्सर डाल दी जाती है। करी पत्ता जिसको कहते हैं। तो क्या क्या हो गया इसमें हुआ मस्टर्ड ऑयल, हाँ मस्टर्ड ऑयल, कड़वा तेल और हाँ, लहसुन, हाँ मेथी, हींग, कलौंजी और करी पत्ता और ये लहसुन, और ये सब डाल के खूब इतना ज़्यादा हम पकाते हैं कि लहसुन जो है हम एक बर्तन में पकाते हैं। वो आपका कच्चा हो, वो आपका कढ़ाई हो, जो भी हो, उसमें हम पका लेते हैं। और इतना हम पकाते हैं कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल काली हो जाती हैं। उसके बाद हम इसको उतार के नीचे रख देते हैं। जब ये ठंडी हो जाती है तो इसको हाथ से खूब अच्छी तरह से मसल लेते हैं। और मसल के कभी कभी तो ये किया जाता है कि मसल के आपने शीशी में तेल के उस मसाले के रख दिया, तो वो बच्चों के सीने पे जब लगाया जाता है तो उनको इतना ज़्यादा पकाते हैं कि वो बिल्कुल काला हो जाता है। इतना ज़्यादा काला हो जाता है कि अगर उसको हम मैश करते हैं हाथ से तो वो बिल्कुल भुरभुर होने लगता है। उसके बाद उसको हम एक शीशे में भर लेते हैं। शीशी में भर के जब बच्चों के रात को हमेशा बच्चों को रात को हमें उसको सीने पे इसको हाथ में लेते हैं। हाथ को हम गर्म कर रखते हैं, मतलब अंगारे हो या कोई स्टोव हो, उस पर हम तेल तो गर्म होगा हल्का हल्का, लेकिन जब तक हम तेल को कई बार लगाएंगे तो तेल ठंडा हो जाता है। तो इसलिए हम आग पे अपने हाथ को हल्का सा गर्म करते हैं। वो आपको ज़रा सा परेशानी होगी लेकिन करना पड़ता है बच्चों के लिए। तो हाथ को अंगारों पे हल्का सा सेक के तेल को लीजिए, तेल को गर्म करके ऐसे करके यहाँ तेल में ऐसे करके इसको सीने पे लगाते हैं। फिर सारे नाखूनों में लगाते हैं, हथेली पे, और ज़रा सा तेल लेके यूँ सर पे लगाते हैं। एक तो और नाक के नथों में लगा देते हैं। तो उससे ये मुस्तकिल पूरी सर्दियों अगर हम ये करेंगे तो आपके बच्चों को जकड़न नहीं होगी। उसके बाद एक जो बहुत ख़ास बात है वो ये है कि जिसका अब चलन नहीं रहा है लेकिन ये करना चाहिए बच्चों को, तो बंडी होती है, जैसे ये कोटी जिसे हम कहते हैं, अब तो कोटी कहने लगे हैं। सदरी होती है, बंडी होती है, उसके अंदर हल्की सी रुई रखी जाती है, मिर्ज़ई बनाए उसको सिया जाता है। बीच में रुई होती है, अगल बगल उसके कपड़ा होता है, उसको सी के अगर वो हम बच्चों को पूरी सर्दियों पहनाएंगे तो बच्चों का सीना गर्म रहेगा। फिर हमको इस बात का डर नहीं रहेगा कि बच्चा खुला पड़ा है, बच्चे ने ओढ़ा नहीं है, बच्चे ने स्वेटर नहीं पहना। क्योंकि एक तो हमने उसको तेल लगा के गर्म किया, दूसरा उसका सीना जो है वो हमने बंडी से दबा के गर्म किया। इस तरह से अगर आप ये थोड़ी सी ज़हमत करेंगी तो आप अपने बच्चों को पूरी सर्दी जकड़न से बचा सकती हैं। थैंक यू।